अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आप लोग देख रहे हैं FA वेदर चैनल। आज पाकिस्तान के अंदर मौसम किस तरह रहने वाला है और कहाँ कहाँ बारिश हो सकती है, ये आप लोग देख सकते हैं। इस वक्त आसमान के मंज़र, ये इस वक्त आसमान पे मीरपुर आज़ाद कश्मीर का मंज़र है। और आज पाकिस्तान के यानी कुछ इलाकों में बारिश के चांसेस मौजूद हैं, जिसमें खैबर पख्तूनख्वा, इस्लामाबाद, रावलपिंडी और आज़ाद कश्मीर के कुछ इलाकों में बारिश के चांसेस मौजूद है। इसके अलावा बात करते हैं पाकिस्तान के दीगर इलाकों की, तो वहाँ पर गर्मी का राज रहेगा और गर्मी बहुत ज़्यादा बढ़ रही है। और दिन ब दिन ये जो है ये गर्मी ज़्यादा होती जा रही है। जिस तरह कराची, हैदराबाद और जनूबी पंजाब की बात करें, वहाँ पर गर्मी में इजाफ़ा हो रहा है दिन ब दिन। तो उसमें आप लोगों ने क्या करना है, अपने आप को हिफाजत करनी है, हीट वेव से बचना है, गर्मी में ऊपर सर पे कपड़ा लेके चलना है और पानी का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करना है। और अगर कुछ मसला पैदा हो, फ़ौरन ही डॉक्टर के पास चले जाएं। तो आज पाकिस्तान के अंदर गर्मी का राज रहेगा और खैबर पख्तूनख्वा, इस्लामाबाद, रावलपिंडी और कश्मीर के कुछ इलाकों में बारिश के चांसेस मौजूद हैं। अपना ख्याल रखें, मुझे दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।